भोलू चूहा का बूट महल। भोलू चूहा बहुत चालाक था। वह एक हरे भरे वन में रहता था। उसने अपने लिए एक प्यारा सा बिल बना रखा था। जंगल के पास एक छोटा सा गांव था जिसमें एक बच्चा अपने माता पिता के साथ रहता था। उस बच्चे के पास बड़े बड़े चमड़े के बूट थे, लेकिन अब वे छोटे हो गए थे। उसने वे बूट जंगल के किनारे फेंक दिए। भोलू चूहा, अरे वाह, ये बूट तो कमाल के हैं। इनमें तो मैं राजा जैसा आराम से सो सकता हूँ। भोलू ने एक बूट को घसीटकर अपने घर के पास ले आया। दूसरा बूट बहुत भारी था, वह उसे नहीं ला पाया। तो उसने एक ही बूट को साफ किया, उसमें फूल पत्तियों से सजावट की और उसे अपना आरामगाह बना लिया। अब भोलू चूहा बहुत खुश रहने लगा। वन के अन्य जीव, गिन्नी गिलहरी, टिंकू खरगोश और मीठू मैना उसे देखने आते। जब भी कोई आता, भोलू चूहा घमंड से अपने बूट महल पर चढ़कर बैठ जाता। एक दिन मिट्ठा तोता मिलने आया। मिट्ठा तोता, भोलू भाई, क्या शानदार बूट महल है। इसमें तो आप किसी राजा जैसे रहते हो। भोलू चूहा, नाक ऊपर करते हुए नजर मत लगाना। बड़ी मुश्किल से सजाया है। तुम्हारी जैसी नजर लगेगी तो सब खराब हो जाएगा। मिट्ठा तोता, मैं तो सिर्फ तारीफ करने आया था, पर तुम्हारा घमंड तो अब आसमान पर चढ़ गया है। भोलू चूहा, मुझे किसी की तारीफ नहीं चाहिए। तुम सब मुझसे जलते हो क्योंकि तुम ठंड में ठिठुरते हो और मैं आराम से इस बूट में सोता हूँ। मिट्ठा तोता चुपचाप चला गया। अब भोलू ने सभी जानवरों से बात करना बंद कर दिया। वह अकेला पड़ गया। एक रात जंगल में तेज बारिश हुई। भोलू बूट में सो रहा था। बूट के नीचे एक छोटा सुराख था जिससे पानी अंदर भरने लगा। थोड़ी ही देर में पूरा बूट पानी से भर गया। भोलू चूहा घबराकर, अरे बाप रे, ये क्या हो रहा है, मैं डूब जाऊंगा। वह उछलता रहा लेकिन बूट से बाहर नहीं निकल सका। दूर एक पेड़ पर मिट्ठा तोता अपने बच्चों के साथ बैठा था। मिट्ठा तोता, बच्चों, कोई मदद के लिए चिल्ला रहा है, चलो देखें। जब उसने देखा कि आवाज भोलू के बूट से आ रही है, तो वह तुरंत उड़कर पहुंचा। भोलू चूहा, डूबते हुए भाई, बचा लो, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। मिट्ठा तोता, अरे, अब तुम्हें किसी की जरूरत है? भोलू, हाँ भाई, मुझे माफ कर दो, मैं घमंड में आ गया था। मिट्ठा तोता उसे खींचने लगा, लेकिन भोलू का वजन ज्यादा था। वह अकेला नहीं निकाल सका। मिट्ठा तोता, रुको, मैं मदद लाता हूँ। वह वन में गया, लेकिन कोई जानवर मदद को तैयार नहीं हुआ। तभी रास्ते में डब्बू कौवा मिला, जो मदद को तैयार हो गया। मिट्ठा और डब्बू दोनों ने अपनी अपनी चोंच से भोलू की टांग पकड़कर जोर लगाकर उसे बाहर निकाला और एक ऊंची जगह रख दिया। भोलू चूहा, रोते हुए, मैं अपने व्यवहार पर शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ कर दो। अगले दिन उसने बूट को उल्टा करके उसका पानी निकाला और फिर उसे नदी में फेंक दिया। मिट्ठा तोता और डब्बू कौवा ने यह देखा और मुस्कराए। भोलू अब सब जानवरों के पास गया और सबसे माफी मांगी। अब वह घमंडी नहीं, सीखा हुआ चूहा बन गया था। कहानी की सीख: घमंड करना नुकसान का कारण बन सकता है। विनम्रता और दोस्ती सबसे बड़ी दौलत है।